हेलो गाइस, वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल ओरिजिनल बाईसाइकिल सर्विस। मैं बोल रहा हूँ आपका दोस्त सोनू। आज मैं लेकर आया हूँ फिर से एक वीडियो। जो एक साइकिल मैंने खोला है, ये है स्पेशलाइट ब्रांड। इनको मैं आज सर्विस करने वाला हूँ। जो मैं ऑलरेडी इनको वॉश क्लीन वगैरह करके रख रखा हूँ। जो मैं फिटिंग करने जा रहा हूँ इस बाइक को। तो मैं दिखाता हूँ आप लोगों को वीडियो के माध्यम से कि मैं कैसे इसको फिटिंग करता हूँ, सर्विस करता हूँ। तो आप लोग ध्यान से देखिए। ये है सारे पार्ट्स जो हमने क्लीन करके रखा है। ये व्हील देख लीजिए, ब्रेक शू पैड है, ब्रेक रोटर है और चैन कैसेट है। ये सारे मैंने क्लीन करके रखा है, जो मैं अभी सेट करने वाला हूँ बाइक में। जो फ्रेम तो आपने देख ही लिया है, फ्रेम मैंने क्लीन करके स्टैंड पे लगा दिया है। तो देखिए आप, ये देखिए रियर ड्रेलर है, सब खोल के रखा हूँ। व्हील पूरा खोल दिया था मैंने, ये देख सकते हो आप। ये सारे ग्रीसिंग करके इसको फिट करने वाला हूँ। ऑलरेडी सारा तैयारी किया हुआ है, बस इसको असेंबल करनी है हमें। फिर ये ये देखिए, मैं इसमें अब बॉटम ब्रैकेट लगा रहा हूँ। ये हमने टाइट कर दिया, इनको सेट कर रहा हूँ। ग्रीस लगा के इसको मैंने फिट किया है, क्लीन करके रखा था। ये टाइट कर रहा हूँ टॉर्क रिंच से। ये कर दिया हमने टाइट। अब इसमें चैन व्हील लगाने वाला हूँ। जो चैन व्हील है ऑलरेडी मैंने ग्रीसिंग करके रखा था, ये सेट कर दिया। साइड क्रैंक लगा दिया, उसको टाइट करने वाला हूँ मैं। अब देख सकते हो ये हो गया फिट। ये सेट हो गया। और रियर ड्रेलर सेट कर रहा हूँ इसको। ये क्लीन करके रखा था मैंने, बस इनको सेट करना था फिट फिट करके। ये वीडियो आपको दिखाना था, ये कैसे हम फिटिंग करते हैं, कैसे बिल्कुल सफाई से काम करते हैं। ये देख सकते हो ब्रेक पैड लगा रहा हूँ। इसको पहले मैंने क्लीनर से क्लीन किया था, उसके बाद इसको सेट कर। ये देख सकते हो कितनी साफ़ हो गई है। ये फ्रंट वाला है ब्रेक, जो मैं इसको सेट कर रहा हूँ। ये अब इसका ग्रीस लगा रहा हूँ। एक्सआर बॉडी सेट कर दिया, ये देख सकते हो आप। कैसेट इस पे लगाया, टाइट कर दिया कैसेट। रेडी हो गया ये। रोटर सेट कर दिया। उसकी अगली वीडियो बनाऊंगा कि जो हम कितने पे एनएम पे टाइट करते हैं सारे नट बोल्ट। उसकी मैं वीडियो बनाऊंगा टॉर्क से, तो फिर मैं दिखाऊंगा। ये हमने ऑलरेडी मतलब कि पूरा पार्ट्स मैंने असेंबल कर दिया है इसके अंदर। क्लीन करने का वीडियो नहीं बनाया था मैंने। तो ये देख लीजिए आप, सेट हो गया है। ये कैस चैन हमारा नया लग रहा है इसमें। 11 स्पीड का KMC का चैन है। चैन इसका ख़राब हो रखा था, चैन नया डाल दिया है इसमें।
बाइक रेडी हो चुका है ये देख लीजिए आप लोग। पूरी फिटिंग कर रखा था, ऑलरेडी फिट हो ही चुका है, ये देखिए आप। स्टैंड पे लगा दिया है, बस वेट कर रहा हूँ कि मालिक आएगा, इनको लेके जाएंगे।